मैं खड़ा हूँ आज भी अकेला अडिग स्थिर उसी गर्भ में जमें जिस गर्भ से जनमा हूँ मैं हाँ कुछ बूढा हो गया हूँ पर सच कहता हूँ मेरी जवानी को तुमने टिकने नहीं दिया मैं जन्मा था कई जन्मों को सांसे देने के लिए पर मुझे रोका गया उनके द्वारा जिनके लिए जन्मा था मैं जिनके लिए मैंने बारिशों की मार सही जिनके लिए आंदियों की फटकार सही आज वही मुझे ऐसे देखते हैं कि बस देखते हैं पहचानते नहीं बहुत शुक्या कि किसी जमाने में हुआ करते थे चार-पांच बाह मेरे जिन पर लटकते थे बच्चे जैसे जूलते हैं पोता पोती अपने दादा के बाजवों पर काट दिये गए उन्हीं के पिताओं मेरे बेटे दौारा थे उस वक्त हरे घने भरे पूरे बाल मेरे तंदुरस्त बदन और ठीक ठाक हाल मेरे पर तुम्हारी छण भंगुर अवशक्ताओं ने बना दिया अपंग मुझे मैं जो कि था सिर्फ तुम्हारे लिए मैं रोया मैं चिलाया मैं रोया मैं चिलाया पर जिनको ईश्वर ने बोलने की शक्ति दी है उन्होंने चुप करवा दिया मुझे डाट कर और एक दिन वहां उस और उचक कर देखा था मैंने जहां खड़े थे कुछ और मैं पर नहीं दिखा दिखा तो बस एक ग्यारह मन्जिला आशियाना किसी और शकल में जो च्छीना गया था कुछ चहचाती चिडियाओं से देखो मेरा कोई दोश नहीं मेरा कोई दोश नहीं कि मैं नहीं बचा पाता तुमको बारिश या धूप से बुढ़ापा हावी कर दिया गया है मुझपर हर एक रूप से पर मैं बुढ़ा हुआ हूँ कमजोर नहीं मैं खड़ा रहूँगा यहां तब तक जब तक तुम्हें अपनी जिन्दगी प्यारी है बहुत शुक्या बहुत शुक्या एक मतलब और कुछ शेर मैं पढ़ता हूँ शेर घजल तो नहीं ख्याल है सुने कि एक वो वर्ग जो औरों के घर बनाता है सिर्फ इस इंतजार में कि उसका भी घर हो सुने कि हर शाम वो सहर का इंतजार करता है हर रात दो पहर का इंतजार करता है हर शाम वो सहर का इंतजार करता है हर रात दो पहर का इंतजार करता है हर दिन वो घर बनाता है औरों के फक्त अपने घर का इंतजार करता है बहुत शुक्रिया और हताश हो चुका है वो खुदा के रहमतों से हताश हो चुका है वो खुदा के रहमतों से अब सिर्फ वो उसके कहर का इंतजार करता है और चंद पलों की सुकूं की ख्वाहिश में वो शक्स उम्र भर का इंतजार करता है बहुत शुक्रिया तो ने कि नदेख यूँ उसके पैरों के जखम प्यारे नदेख यूँ उसके पैरों के जखम प्यारे वो जलते हुए शोलों पर ठहर के इंतजार करता है हर शाम वो सहर का इंतजार करता है बस एक चोटी सी कवीता पढ़के मैं अपनी जगह लेता हूँ अपिस ये इस कवीता का शीरशक है भूखा गुलाब आप लोगों ने महबत बहुत सुनी होगी लेकिन वो महबत किसकी होती है वो मैं आपको सुनाता हूँ अरे खुद के लिए नहीं पेट के लिए पेट जिन्हें इंतजार था सफल प्यार का सफल क्योंकि उनकी सफलता किसी पेट से जुड़ी है उस पेट से जिसके लिए वो फिरती है कुछ रंग बिरंगे फूल अपनी कलियों सी कलाई में लिए बच्चों को देखा होगा अपने रेड लाइट पे उसे करना है अभी सभी महबतों को सफल और बेचना है सारे फूल ताकि उसके घर के फूल हमेशा खिले रहे भूख कहीं उन फूलों की अतडियों को मरोड कर मुरजहा न दे उन्हे वो नन्हे नन्हे गुलाब जो अक्सर आपको रेड लाइट पे दिखेंगे वो नन्हे नन्हे गुलाब जो शोबा है गुर्बत के गुल दस्तों की वो नन्हे नन्हे गुलाब जो परतीक है प्रेम का पर जिन्हें लगी है भूख भूख एक अशान्त भूख जो तब ही मिट सकती है जब होगी कोई महबत सफल और महबत उनकी जिनकी पेट हमेशा भरे हुए है बहुत बहुत शुर्या झाल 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 झाल